कुछ लोग नींद में खर्राटे क्यों लेते हैं? यह देखा गया है कि कुछ लोग नींद में खर्राटों की बड़ी विचित्र आवाज पैदा करते हैं। नींद में उनका मुंह थोड़ा सा खुला रहता है और सांस लेते समय उनके मुंह से कुछ ऐसी आवाज आती रहती है। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। सामान्य रूप से सभी लोग नाक द्वारा सांस लेते हैं। कुछ लोग जिनकी नाक अक्सर बंद रहती है, उन्हें मुंह से सांस लेने की बुरी आदत पड़ जाती है। सोते समय जो लोग मुंह से सांस लेते हैं, वो लोग ही खर्राटे की आवाज पैदा करते हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि सोते समय मुंह से सांस लेने पर खर्राटों की आवाज क्यों पैदा होती है, जबकि जागते समय मुंह से सांस लेने पर ऐसी कोई आवाज पैदा नहीं होती। जब हम जगे हुए होते हैं तब हमारे मुंह के अंदर गले के पास की त्वचा सख्त और तनी हुई रहती है, लेकिन सोते समय यह कुछ ढीली पड़ जाती है। मुंह से सांस लेने पर ढीली त्वचा वायु के दबाव द्वारा कंपन करने लगती है। त्वचा के इसी कंपन के कारण एक आवाज निकलने लगती है। इसी आवाज को दूसरे लोग खर्राटे के रूप में सुनते हैं। इस खर्राटे की आवाज के कारण एक ही कमरे में सोए हुए दूसरे व्यक्तियों की नींद भी उड़ जाती है। क्या सोते समय खर्राटों को रोकने का कोई उपाय है? चलिए देखते हैं। अगर हम सोने से पहले अपनी नाक और मुंह भली भांति साफ कर लें तो सोते समय खर्राटों को कुछ हद तक कम किया जा सकता है। ऐसा करने से नाक का रास्ता साफ हो जाता है। मुंह को साफ करने से गला भी साफ हो जाता है। नाक और मुंह साफ होने से नाक द्वारा सांस लेने की संभावना बढ़ जाती है। मुंह से सांस लेने की आदत छोड़ देने पर भी सोते समय खर्राटे नहीं आते। आमतौर पर जिन लोगों की नाक सर्दी और जुकाम के कारण लंबे समय तक रुकी रहती है, उन्हें मुंह से सांस लेने की आदत पड़ जाती है। स्वास्थ्य के नजरिए से मुंह से सांस लेना हानिकारक है। वातावरण में उपस्थित रोग के कीटाणु, धूल के कण मुंह के द्वारा सीधे ही हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। नाक के अंदर उपस्थित बाल इन कीटाणुओं को और धूल के कणों को शरीर के अंदर जाने से रोकते हैं, लेकिन मुंह के अंदर ऐसी कोई व्यवस्था नहीं होती। इसलिए हर व्यक्ति को नाक से सांस लेने की आदत डालनी चाहिए।